नमस्कार, मेरा नाम है लव सिंह। आप देख रहे हैं इंडियन हॉर्सेस और आज की इस वीडियो में आप सभी की डिमांड थी कि आप बरहमपुर हॉर्स फेयर का ओवरऑल एक वीडियो बनाइए। तो ये वही वीडियो है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के ये भी कमेंट है कि प्रत्येक घोड़े का ऐसा वीडियो बनाइए जो खरीद बिक्री के लिए है। वो चीज मेरे लिए टफ होती है, मैं वैसी चीजें नहीं बनाना चाहता है। आप जो भी समझे, कभी कभी प्रयास करके मैं वो चीजें आपके सामने ला भी देता हूँ, लेकिन मेरा प्रयास है और वो चीजें मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये वो घोड़े हैं जो खरीद बिक्री के लिए यहाँ मौजूद हैं। और आपको ये भी बता दें कि बारिश की वजह से पूरे मेले में अफरा तफरी मच गई। जो सजावट थी वो काफी नीचे चली गई मेले की, काफी सारे लोग घर लौट गए। और आपको ये भी बता दें कि आज भी सुबह का समय है और इस समय भी थोड़ी बहुत बूंदाबांदी फील्ड पे दिख रही है, लेकिन उम्मीद है कि रेस होगी जरूर, क्योंकि लेकिन अगर अधिक वर्षा हो जाती है तो ये रेस कैंसिल हो जाएगी। आपको ये भी बता दें कि अभी आप देख रहे हैं कि खुले आसमान के नीचे गुनगुनाती धूप में घोड़े रात में भीगे हैं, वो आनंद ले रहे हैं और अपने चारे से अपना पेट भर रहे हैं। आपको ये भी बता दें कि इस बार खरीद बिक्री काफी अच्छी रही बरहमपुर हॉर्स फेयर के मार्केट में। आप में से बहुत सारे लोगों के कमेंट थे कि आप थोड़ा सा कमेंट को पढ़ा करिए। तो मेले के दौरान ये चीजें थोड़ी मुश्किल होती हैं, लेकिन मैं प्रयास करके आपके सभी कमेंट पढ़ता जरूर हूं। और जब भी मुझे टाइम मिलता है तो मैं उन्हें लाइक और हर्ट के सिंबल से अगर लगा है तो आप समझिए कि आपका हर एक कमेंट पढ़ा गया है। और उन चीजों को आप जब ध्यान देंगे तो उस प्रकार की जब वीडियो आ रही है तो मैं वो चीजें जरूर पढ़ता हूँ। आपको ये भी बता दें कि रेस की फील्ड अभी भी कमेटी की तरफ से तैयार की जाएगी, लेकिन अभी कोई वैसी पहल फील्ड में दिख नहीं रही है। कल फाइनल का मुकाबला होने वाला है और उम्मीद है एक अच्छा दंगल देखने के लिए मिलेगा। अगर बारिश नहीं होती है तो सब कुछ ठीक है, अगर बारिश हो जाएगी तो सब कुछ बिगड़ जाएगा। दंगल लड़ने वाले घोड़े अभी रुके हुए हैं, खरीद बिक्री के भी कुछ घोड़े दिखते हैं। अगर सजावट अभी दिखती है तो वो जो घोड़ों के सामान बेचने वाले दुकानदार हैं उनकी दुकान पे जैसे पहले दिन सजावट थी वैसी ही सजावट अभी भी दिख रही है। नहीं तो और मेले की स्थिति धूमिल इसलिए दिख रही है क्योंकि पानी की वजह से सब कुछ अस्त व्यस्त हो गया है। लेकिन अब सब कुछ ठीक है, फील्ड में धूप है और काफी सारी चीजें हैं। अब आपको दिखेंगी अभी जो रेस लड़ने वाले घोड़े हैं उसमें कुछ लोग चले गए हैं और काफी सारे लोग रुके हुए हैं कि एक अच्छा दंगल होगा और इसमें वो लोग पार्टिसिपेट करेंगे। मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा थोड़ी सी फील्ड की भी चीजें और फील्ड के अंदर जो तंबू लगे हुए हैं, जिनकी रेवटियां लगी हुई हैं, वो कैसा नजारा दिख रहा है वो इस वीडियो में आप देखेंगे। खरीद बिक्री सब कुछ मिलाकर अच्छी रही और काफी अच्छा बरहमपुर का हॉर्स फेयर इस बार रहा। बारिश तो यहाँ महादेव की कृपा से और शिवरात्रि के दिन लगभग प्रत्येक वर्ष होता है। कुछ वर्ष ऐसा हो जाता है कि लोगों को लौटना पड़ता है और कुछ वर्ष ये चीजें नहीं हो पाती हैं थोड़ी बहुत। जैसे इस बार बारिश हुई तो उसको लोग स्वीकार करते हैं और रुकते हैं। अभी आप देख रहे हैं फील्ड में नमी है, लेकिन कमेटी की तरफ से कहा जा रहा है कि वो फील्ड को तैयार कराएंगे और एक अच्छा ग्राउंड बनाने का फिर से प्रयास करेंगे। देखते हैं चीजें कहां तक सफल हो पाती हैं। अभी आप देख रहे हैं फील्ड में काफी सारे लोग लौट चुके हैं, नहीं तो इस फील्ड में कहीं जगह नहीं थी कि आप अपना एक आशियाना बसा सकें। काफी सारे लोग पीछे की तरफ जाकर रुके। अभी आप काफी सारा स्पेस आपको देखने के लिए मिल रहा होगा। ये जो रात में रेवटी और तम्बू भीग गए, किसी तरह लोगों ने रात गुजारी। काफी लोगों को बहुत सारी असुविधाएं हुई, लेकिन इस घोड़ेबाजी में सब कुछ पॉसिबल है और सब लोग उन चीजों का अनुसरण करते हुए आगे की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो आपको कैसी लगी? बरहमपुर हॉर्स फेयर का एक छोटा सा रिव्यू मेरे द्वारा जो